इस लड़के को बीच पर टहलते समय एक अजीब सा क्रीचर मिला जो बिल्कुल किसी छोटे ड्रैगन की तरह दिख रहा था। इसलिए लड़के ने उसे किस करते हुए एक टिकटॉक वीडियो बनाया और फिर इंसानों से दूर पानी में छोड़ आया। और अगले दिन भी उसे ऐसे और क्रीचर्स मिले जिन्हें वो सुरक्षित पानी में छोड़ता गया। उसे लगा कि वो कुछ अच्छा काम कर रहा है, जबकि उसे जरा भी अंदाजा नहीं था कि ये जीव कितने खतरनाक है। लेकिन तीसरे दिन जब वो फिर से इन क्रीचर्स की मदद कर रहा था तो उसकी तबीयत अचानक से खराब होने लगी और अस्पताल पहुंचने पर उसे पता चला कि ये क्रीचर बेहद जहरीला होता है। लेकिन शायद उसके अच्छे कर्मों की वजह से डॉक्टर समय रहते